तो जो भी आपने प्रैक्टिस करी है, जो भी आपको अनुभव हुआ है, एनीवन हु वांट टू शेयर देयर एक्सपीरियंस, रेज योर हैंड। रेज हैंड का ऑप्शन है नीचे। 5 मिनट, 5-7 मिनट एक्सपीरियंस शेयरिंग लेंगे हम। सिर्फ एक्सपीरियंस शेयरिंग लेंगे, राइट। क्वेश्चंस वगैरह लास्ट में। यस, नीना मैम। या सर, आज मेरा नाक का पेन कोल्ड था, तो मैंने ये अधिपति और यहाँ पे दिया हम्म एंड थ्रोट पे दिया। तो मेरे को 50% फायदा मिला, लेकिन फिर भी कफिंग है। हम्म। सॉर थ्रोट है, सॉर थ्रोट के लिए क्या करना चाहिए? रोट के मर्मा, स्तन रोही, स्तन मूल मर्मा। ओके ओके, वो नहीं किया मैंने। बहुत फर्क पड़ गया विदाउट मेडिसिन। वेरी गुड। आई गॉट 50। आई वॉज रेडी टू टेक द क्लास, अदरवाइज माई वॉइस इज स्टिल देयर। अभी आप सन मूल रोहित दीजिए और ओके, ओके। थैंक यू सर। नेक्स्ट है, यस, नीलिमा जी। सर मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही है, आ रही। सर मैंने मेरे हस्बैंड को दिया नाभि पे, क्योंकि उनको गैस का बहुत प्रॉब्लम था, तो बहुत रिलीफ है। मतलब 80% तो उनको बहुत रिलीफ है। और मेरे लड़के को कल से नोज से बहुत पानी आ रहा था, तो वो भी बहुत रिलीफ है सर। मतलब आपने मर्मा अपने हस्बैंड को दिए जिनको कॉन्स्टिपेशन का इश्यूज, गैसेस का यस इश्यूज सर। था, राइट। हाँ। उनको 80% रिलीफ मिला है, और अपने बेटी को भी दिया। हाँ यस सर। बेटी को क्या तकलीफ थी? उनको उसको ना सर नोज से पानी आ रहा था, तो पूरा बंद हो गया सर। वेरी गुड। नीलिमा जी के लिए क्लैप थैंक करेंगे, यू और सर। नीना जी के लिए भी। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। नेक्स्ट। यस, मारिया जी। हेलो सर, गुड हाँ, इवनिंग। गुड इवनिंग मैम, बताइए। सर, मैंने कल बताया था ना, मेरे को चेस्ट पेनिंग का प्रॉब्लम है, वो सांस के लिए वगैरह। तो हम्म। मैंने ना अपल्पमर्म और स्तनरोहित, स्तनमूल और हृदय मर्म ट्राई करा है। तो मुझे ना बेस्ट, मतलब ऐसे ब्रीथिंग प्रॉब्लम थोड़ी कम है। मैंने आज 2 बार ट्राई किया था। वेरी गुड, मारिया जी के लिए क्लैप करेंगे। एक्टिव पार्टिसिपेंट, अप्रिशिएट करना है सभी को, राइट। बहुत बढ़िया मारिया जी। नेक्स्ट, शैलेंद्र जी। नमस्कार सर। जी शैलेंद्र जी, नमस्कार। मैंने अपनी वाइफ को अभी दिया था नेवल और उसका बस्ती। अच्छा, क्या तकलीफ थी अभी मैम को? उसमें उनको कुछ दिन पहले जो है गैस का प्रॉब्लम हुआ था, पेट में दर्द होके। राइट। फिर ये जो प्यूबिक एरिया है नाभि के नीचे हाँ हाँ, बस्ती मत। में स्वेलिंग में, तो मैंने अल्ट्रासाउंड कराया था, हम्म तो हम्म। उसमें बहुत ज्यादा बल्कि ओके। आया था उसमें। हम्म। बल्कि यूटेरस। अभी दो, हाँ, तो दवाई में चला रहा था अभी। जी। तो उससे कुछ आराम हुआ था, मगर ये क्या हो रहा था कि यूरिन जाने के साथ जैसे लैट्रिन का भी वो हो जाता था। हाँ हाँ। तो मैंने कल रात को दिया उसे, राइट। तो आज जो है लैट्रिन अच्छा हुआ, मतलब जब जैसे पहले शुरुआत में होता था। और थोड़ा रेस्ट। क्या बात, बहुत बड़े शैलेंद्र। इन सभी को हमें अप्रिशिएट करना चाहिए जो प्रैक्टिस करते हैं ना। वेरी गुड। मोनिका जी। नमस्ते सर। नमस्ते मैम। सर, मैं हस्बैंड को तो दे ही रही हूँ, उनको तो काफी रिलीफ है। मैं अभी 5-6 महीनों से तो छुट्टी पे हूँ। मैं एक इंस्टीट्यूट पे काम करती हूँ, हम्म। डिफेंस का इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे मैं काम करती हूँ। तो वहाँ बहुत सारे बच्चे आते हैं, तो आज मैंने 3 बच्चों को ठीक किया सर। अरे वाह। मैं वैसे जाती सर नहीं हूँ। क्या प्रॉब्लम थी उनको? तो उनको सर, एक को तो ये अभी जो चल रहा है, जैसे सर्दी जुकाम वाला है, तो वो दर्जी। ये मान लीजिए उसकी आंखें बहुत ज्यादा रेड हो रही थी, हम्म नाक से उससे बोला भी नहीं जा रहा था, हम्म। और काफी सारी दिक्कत थी। और वो ही ज्यादा उसको बेनिफिट मिला सर, विद इन 5 to 10 मिनट। क्या बात है, वो और जब तीनों को आई थी बेनिफिट्स बच्ची, मिला है।
बिल्कुल सर, एक को थोड़ा सा कम मिला है, बाकी दो जब आए थे उनकी हालत नहीं थी कि वो क्लास ले लेंगे। आराम वाह, से क्लास लेके गए हैं और ऐसे हंसते मुस्कुराते हुए गए सर। उनको देख के मेरे को ऐसा लगा कि भगवान ने पता नहीं कहाँ से मैंने आपके वो देखे, और बहुत ज्यादा अच्छा लगा सर। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत क्लैप करेंगे मोनिका मैम के लिए। सी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और हम सर यही चाहेंगे कि आप आगे भी हमें ऐसे ही वो बिल्कुल करें। बिल्कुल। और मेरी तो जैसे ऐसा लग रहा है कि मैं खुद के ऊपर नहीं कर रही हूँ तो भी वो मेरे ऊपर आ रहे हैं। मैंने खुद ने भी अभी तक एक आध ये किया, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि बाकी लोगों को मैं दे रही हूँ तो मेरे को अपने आप ही ऑटोमेटिक ठीक हो रही। थैंक राइट। यू सर, थैंक यू सो मच। ये मरमा का दोस्तों बेनिफिट्स है कि जैसे जैसे आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलते जाते हैं। बहुत बढ़िया। यस, संजय जी। सर नमस्कार सर। जी संजय जी, नमस्कार। जी बताइए सर। अ, सर हेडफोन निकाल जैसे दीजिए, हेडफोन जो है निकाल दिया, निकाल दिया सर। निकाल दीजिए। हाँ, ओके, वेरी गुड। बताइए। एक पेशेंट का ट्रीटमेंट करने गए थे हम, रूमेटाइड आर्थराइटिस का था वो। जी। तो एक्यूपंक्चर एक्यूप्रेशर तो हम डेली कर ही रहे थे उसको। हम्म। तो कई जगह जैसे वो पेन बताता था, तो आज मतलब उसको एल्बो में कहीं दिन से पेन पेन चल रहा था। तो कल जैसे हम आज जैसे कल उसको करके आए थे, तो आज उसने उसको, जबकि किया एक ही टाइम था, तो आज उसको काफी रिलीफ मिला उसमें। वेरी गुड। बहुत सुंदर संजय जी, बहुत सुंदर। जी, आप थैंक यू सर। दोनों हस्बैंड वाइफ प्रैक्टिस करते हैं? जी जी। वेरी जी सर। यस। यस, पारुल जी। जी मैम। नमस्ते सर जी। नमस्ते मैम, बताइए। सर मैंने आज दो पे रिजल्ट लिया है। हम्म, एक की ट्रीटमेंट जो सर दर्द वाली लड़की थी 20 साल की, जी, उनको उसको मरमा नींद दिया आपने? नहीं। क्या? जिनको सर दर्द था, हेडेक था, उनको मरमा दिए? हाँ, मरमा दिए। उसको नींद नहीं आ रही थी, थोड़े बहुत चक्कर भी आ रहे थे। हम्म। जब मैंने आपका पहले दिन फ्री वाला वेबिनार किया था, उस दिन से ट्रीटमेंट ली, तो आज मुझे बोला कंप्लीट आराम है, नींद भी आने लगी है, चक्कर भी बंद है और हेडेक भी बंद है। वाह, पारुल मैम के लिए क्लैप करेंगे। और आज सुबह एक पेशेंट आया था, गर्दन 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 में अकड़न आ गई थी हम्म। और पूरे हाथ में खाली चढ़ रही नमनेस था। नमनीश, हाँ। और वो कल ही उसको हुआ था, आज सुबह ट्रीटमेंट दिया मैंने। हम्म। और शाम तक मैंने पास में ही रहती है तो मैंने 2 बार बुलाया यहाँ पे राइट। सेंटर पे, और 2 बार ट्रीटमेंट दिया। आज शाम 6 बजे पूरा आराम था उसको। क्या बात है, पारुल जी के लिए अगर जोरदार क्लैप। हो सकेगा तो उसका वीडियो मैं कल बनाने वाली हूँ, अगर वो मना नहीं करेगी तो। वेरी गुड, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। यस, प्रवीण जी। आज मेरा बहुत हेडेक हो रहा था दोपहर के टाइम जी, पे। थोड़ा सा आपकी आवाज कम आ रही है प्रवीण जी। आज दोपहर को मेरा हेडेक बहुत हो रहा था, तो आज दोपहर को मैंने अधिपति मर्मा, स्थपनी मर्मा और वो अपांग मर्म। आवर्त किया था। अवर। एकदम तुरंत ही रिलीफ हो गया। पूरा तुरंत। तुरंत ही रिलीफ हो गया था फिर। बहुत बढ़िया। यस, लास्ट का लेंगे, बाकी हम बाद में ले लेंगे, ठीक है। यस, अनीता जी। नमस्कार सर। नमस्ते मैम। एक पेशेंट आया था सर। सर उनको उनके आंख से पानी आ रहा था, और एक ऐसे आंख में ऐसे गुदगुदी सी हो रही थी उनको। अच्छा। तो मैंने उनको, हाँ, अपंग दिया, अवर्त और शंख दिया सर। राइट। और ऊपर से मैंने उनको अल्फा दिया सर। अच्छा। हाँ, इतना अच्छा दिख रहा, वो बहुत खुश होके गई सर। अच्छा, मुझे दिखने में भी प्रॉब्लम था उनको? हाँ, दिखने में भी प्रॉब्लम हो गया था, और लगातार पानी आ रहा था आंखों से। और पहले ही सिटिंग में आराम मिल गया? हाँ, पहले सेटिंग में आज 5 बजे ही दिया सर मैंने, क्या बात, एक ही क्लैप सेटिंग करेंगे में। अनीता मैम के लिए।
बहुत थैंक यू सर। बहुत- और पेशेंट आप बहुत अच्छे सिखा रहे सर, बहुत बहुत पेशेंट हमारे है ना बहुत खुश होके जा रहे सर। रोज एक एक रिजल्ट मुझे मिल रहा है, बहुत खुश है सर। बहुत बढ़िया अनीता मैम, आप धन्यवाद सर, करती आप है। बहुत अच्छा कर रहे हो सर, बहुत अच्छा। तो अभी बाकी के जो है हम बाद में ले लेंगे, ठीक है। बाकी के जो टेस्टिमोनियल्स है, तो आप जैसे प्रैक्टिस करते हैं, जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती है, रिजल्ट तो देते हैं। अभी तो हमने देख लिया कि मरमा जो है अच्छे से काम करता है। प्रैक्टिस करनी चाहिए अच्छे से, जैसे जैसे प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी और रिजल्ट भी और बहुत अच्छा। अभी तो आपको सिर्फ 2 ही दिन हुए हैं, ज्यादा दिन भी नहीं हुए हैं। और अभी तो हम लोकल मरमा के ऊपर ही काम कर रहे हैं, प्रोटोकॉल भी अभी सिखाया भी नहीं है आपको, बताया ही नहीं है, राइट। और फिर भी आप इतने अच्छे रिजल्ट ले रहे हैं, तो खुद के लिए क्लैप करेंगे, अपने लिए। शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।